वेलकम बैक दोस्तों, मेरा नाम है अतुल। आप देख रहे हैं रिपेयरिंग का नीडे चैनल। आज की जो वीडियो है इसमें हम कार के अंदर से आने वाली रैटलिंग नॉइज़ को कैसे घर पे दूर कर सकते हैं, ये जानेंगे। ये जो कार है ये अल्टो है और ये वीडियो सिर्फ अल्टो ओनर्स के लिए ही है। हमने इस कार को लगभग 1 साल पहले परचेज़ किया था और अभी ख़राब रास्तों में इसके अंदर से अलग-अलग तरह की आवाज़ें आती हैं। अगर आपके पास दूसरी कंपनी का कार है तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं, क्या पता आपको इस वीडियो से कोई हेल्प मिल जाए। कार के अंदर कई जगह से आवाज़ें आ सकती हैं। मेरे केस में जहाँ से आई हैं वो मैं आपको वीडियो के बीच में बता दूँगा, लेकिन और कहाँ-कहाँ से आवाज़ें आती हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो ये जो एसी का साइड वाला वेंट होता है, इसमें ऊपर ये कवर लगा के कंपनी देती है अल्टो में, तो इसमें भी समय के साथ ये लूज़ होता है जिससे ये आवाज़ करता है। और ये वाले जो वेंट हैं, इसकी जो ये फिन आप देख रहे हैं ना, इनसे भी आवाज़ें आती हैं। इसके अलावा इधर साइड वाले एसी वेंट से और एक जगह और जहाँ हम चेक करना भूल जाते हैं, कई बार हम जो की चैन होती है वो मेटल की इस्तेमाल कर लेते हैं। तो जो मेटल की चैन होती है वो ख़राब रास्तों में लगातार ये बॉडी से टकराती रहती है और जब ये टकराएगी तो ज़ाहिर-सी बात है आवाज़ आएगी और हम इस पे ध्यान नहीं देते हैं, हम परेशान रहते हैं कि हमारी ये जो कार के अंदर से आवाज़ आ रही है कहाँ से आ रही है। मेटल की चैन यूज़ करने से जो ये आप साइड में कट देख रहे हैं ये लूज़ हो जाते हैं, जिससे ये चाबी भी आवाज़ करती है। उसके बाद ये जो स्टोरेज कंपार्टमेंट होता है इसके अंदर कई बार हम कोई सामान रख लेते हैं जैसे फ़ोन होल्डर या चार्जर वगैरह, तो वो भी ख़राब रास्तों में लगातार इस बॉक्स से टकराता है और एक नॉइज़ क्रिएट होती है। तो इसको भी आप चेक कर सकते हैं। देखिए ये छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जो इसको हमें चेक करना पड़ता है। उसके अलावा ये जो आप सेंटर लॉक का ये नॉब देख रहे हैं, ये नॉब एक्चुअली यहाँ पे टाइट है। ये ऐसे नट बोल्ट की तरह टाइट रहता है, तो समय-समय के साथ ये भी लूज़ हो जाता है और फिर ये भी आपस में टकरा के नॉइज़ क्रिएट करता है। तो इसको भी आपको चेक करना होगा। इसे आपको टाइट रखना है क्योंकि अगर ये गुम गया तो फिर आपको नया ही परचेज़ करना पड़ेगा। उसके अलावा ये जो सीट बेल्ट का हुक है ये हमेशा यहाँ पे होना चाहिए। कई बार हम इसे एडजस्ट करने के चक्कर में यहाँ पे इसको फिक्स करना भूल जाते हैं और ये जो हुक है ये नीचे चला जाता है और जब ये नीचे आ जाता है अपनी जगह पे नहीं होता, तो ये ख़राब रास्तों में लगातार इसके बॉडी से टच में रहता है जिससे कि एक रैटलिंग नॉइज़ क्रिएट होती है। तो इसको हमेशा इसकी जगह पे ही फिट करना चाहिए। अब मेरे केस में कहाँ से प्रॉब्लम थी, कहाँ से आवाज़ आ रही थी, तो ये जो साइड पिलर है इसमें ये फाइबर का कवर लगा हुआ है जो काफ़ी ज़्यादा लूज़ है और अंदर से बिल्कुल खाली है। तो जब हम इसको बजाते हैं तो देखिए इस तरह से ये नॉइज़ क्रिएट करता है और ये बहुत ही बेकार लगता है ख़राब रोड में या फिर किसी ऐसी रोड में जहाँ काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेशन हो रहा है, तो ये लगातार रैटलिंग नॉइज़ यहाँ से आती है। ये सिर्फ अल्टो के लिए है। इसका सॉल्यूशन ये है कि यहाँ पे आप डबल साइडेड टेप इन दोनों के बीच में भर दीजिए। यहाँ पे देखिए मैंने डबल साइडेड टेप लगा दिया है, तो इससे ये वाला पोर्शन और डैशबोर्ड का ये पोर्शन थोड़ा-सा गैप आ गया है और यहाँ से जो रैटलिंग नॉइज़ है वो आनी बंद हो गई है। सेम ऐसे मैंने इधर साइड के पिलर में भी किया है। इसके अलावा भी आपकी कार में कहाँ से आवाज़ आ सकती है, तो कई बार ये होता है कि हमारी जो कार होती है, उसमें जो पार्सल ट्रे होती है वो कंपनी फिटेड नहीं होती, हम बाहर से उस पार्सल ट्रे को बनवा के लगवाते हैं। तो जो बाहर से बनाते हैं ना, वो आपकी प्लाईवुड होती है उसको कट करके बनाते हैं, वो अच्छे से फिट नहीं हो पाती है। इसमें 2 रबड़ के टुकड़े लगे हुए हैं, तो जब हम डिग्गी को बंद करते हैं, तो ये रबड़ के टुकड़े क्या करते हैं कि इस पार्सल ट्रे को अच्छे से फिट कर देते हैं, जिससे कि जो पार्सल ट्रे है वो इधर से उधर नहीं होती है और कोई भी रैटलिंग नॉइज़ नहीं आती है। अगर आपके में बाहर से लगी है पार्सल ट्रे तो आप देख लीजिएगा क्योंकि 99% केसेज़ में वहाँ से रैटलिंग नॉइज़ आती है। इसके अलावा जो हमारे टूल्स होते हैं कार के, वो भी अगर हमने सही जगह पे नहीं रखे हैं, तो वो भी लगातार ख़राब रास्तों में बजते हैं। इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, तो आई बटन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक आपको मिल जाएगा। इसके अलावा अल्टो की डिग्गी में इस तरह का एक ब्लैक कवर लगा हुआ होता है। ये फाइबर का कवर समय के साथ बॉडी के बीच में कुछ गैप क्रिएट कर देता है जिससे कि कुछ इस तरह का नॉइज़ आता है। तो जब भी ख़राब रास्तों में गाड़ी चलती है तो पीछे से इस तरह का नॉइज़ क्रिएट होता है। इन सब का परमानेंट सॉल्यूशन तो नहीं, लेकिन काम चलाओ आपको सॉल्यूशन ये डबल साइडेड टेप दे देगा। 10 से 15 रुपए का आता है, स्टेशनरी की शॉप से आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। तो ये था एक अल्टो के लिए छोटा-सा वीडियो कि कहाँ-कहाँ से रैटलिंग नॉइज़ आ सकती है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।